हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज हम डिस्कशन करेंगे MI पावर बैंक 2i के बारे में। 10,000 mAh का पावर बैंक है, फास्ट चार्ज सपोर्ट करता है। वो चार्ज होता है फास्ट चार्ज में और फास्ट चार्ज भी करता है। चलिए उसके बारे में कुछ बात करते हैं। बात क्यों करेंगे, शायद अनबॉक्सिंग कर देते हैं। ये है पावर बैंक जो अमेजन से आया है। अमेजन से आप देख पा रहे हैं, पावर बैंक अमेजन से है। इसको अनबॉक्सिंग करते हैं। चलिए फ्रेंड्स, ये है आपका MI का पावर बैंक। ये 2 दिन हो गया रिसीव हो गया है। आज हम अनबॉक्सिंग कर रहे हैं और चलिए खोलते हैं। ये आ गया आपका पावर बैंक। देखते हैं और क्या है इसमें। यह है इनवॉइस, इसको साइड में रखते हैं और ये पैकेट सेफ्टी के लिए, और कुछ नहीं। इसको साइड में रखते हैं। ये आ गया आपका MI का 10,000 mAh पावर बैंक 2i। शायद बिल्ड क्वालिटी अच्छा होगा। साइड में MI का लोगो लिखा है, इस साइड में MI का लोगो, ऊपर है सील पैक है। स्पेसिफिकेशन लिखा है कि वो MI A1 को 2.2 फुल चार्ज कर सकता है, iPhone 7 को 3.5 टाइम्स फुल चार्ज कर सकता है, iPad mini को 1.3 टाइम्स फुल चार्ज कर सकता है। 2-वे क्विक चार्ज है, लिथियम पॉलीमर बैटरी और एल्यूमिनियम बॉडी विद CNC एड्ज। और इसमें स्पेसिफिकेशन कुछ लिखा है कि आउटपुट पोर्ट USB A, इनपुट पोर्ट माइक्रो USB। आप सेल कैपेसिटी इसमें है 10,000 mAh, 3.7 वोल्ट। इनपुट इसका है 5 वोल्ट 2 एम्पियर और 9 वोल्ट 2 एम्पियर। मतलब फास्ट चार्ज इनपुट में लेता है। आउटपुट देता है कि 5.1 वोल्ट 2.4 एम्पियर और 9 वोल्ट और 12 वोल्ट 15 वाट मैक्स। और ये लोगो है, ये स्कैन करके आप MI साइड में जाके चेक कर सकते हैं ये पावर बैंक असली है या नहीं। इसमें प्राइस टैग है, 1 मिनट का प्राइस टैग लिखा है कि 1199, पर अभी हम अमेजन से लिए हैं 899। चलिए इसके खोलते हैं इसको। पहले तो और एक पैकेट अंदर है, इसके अंदर ये है आपका पावर बैंक। इसमें बहुत अच्छा तरह ब्लूइश कलर में आया है, फिनिशिंग बढ़िया है। यहाँ पे MI का लोगो है और यहाँ कुछ लिखा हुआ है और यहाँ पर स्पेसिफिकेशन लिखा हुआ है, देख सकते हैं। और यहाँ पर इसके अंदर है आपका सब केबल। ये हो गया आपका 2 USB, फास्ट चार्ज सपोर्ट करता है। और इनपुट है माइक्रो USB, ये भी फास्ट चार्ज सपोर्ट करता है। ये है चेक करने के लिए बटन। 50% चार्ज अभी है, 2 दिखा रहा है। और इसमें आप छोटा वाला जो हमारा मोबाइल है वो चार्ज करने के लिए आपको आउटपुट कम चाहिए और इसको थोड़ा दबा के रखने से वो ब्लिंक करेगा लाइट।
मतलब अभी आप कम आउटपुट ये देगा। तो छोटा मोबाइल भी और ब्लूटूथ यहाँ पर चार्ज कर सकते हैं, और थोड़ा दबा के रखने से वो नॉर्मल मोड में आ जाएगा। मतलब अभी आप क्विक चार्ज कर सकते हैं। ये आ गया आपका पावर बैंक, और इसके साथ आता है ये केबल आता है USB टू माइक्रो USB। ये आप चार्ज में लगा के आपका मोबाइल और अदर डिवाइस चार्ज कर सकते हैं। और ये है उसका यूजर मैनुअल। यूज करने से पहले पूरा पढ़ लीजिए। फ्रेंड्स, इसका पूरा रिव्यू हम और एक वीडियो बनाएंगे, कैसे चार्ज होता है, कैसे फास्ट चार्ज सपोर्ट करता है, इनपुट में कैसे फास्ट चार्ज होता है, आउटपुट में कैसे फास्ट चार्ज होता है। पूरा रिव्यू वीडियो और एक बनाएंगे, तो कीप इन टच। फ्रेंड्स, मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। थैंक यू।